विगत मतगणना में हमने देखा भी, यहाँ पर बहुत सा प्रशिक्षण भी दिया, टोटल मत पड़े। इतनी बताने के बाद भी ये आदमी भी एक जिम्मेदार व्यक्ति इतनी लापरवाही करता है, तो इससे फिर ये स्पष्ट होता है कि शायद हम अपने कार्य को गंभीरता पूर्वक नहीं दे रहे। इसलिए प्रशिक्षण में बार बार इसलिए आपसे कहा जा रहा है कि कार्य को गंभीरता पूर्वक करना है। तो ये मतपत्र लेखा यहाँ पर जो आप भरोगे वो फाइनल डॉक्यूमेंट है और फाइनल प्रूफ है। यदि आपने गलती से कुछ गलत भी लिख दिया तो वही चीज सत्य मान करके उसको अंतिम सत्य और प्रूफ के रूप में माना जाएगा। उसके अलावा और कोई दूसरा प्रूफ है ही नहीं।